अगर मैं एक स्कूल प्रिंसिपल होता तो सारे एग्जाम रूम ऐसे बनवाता। इसके लिए क्लास में जाने से पहले सभी स्टूडेंट्स का स्कैनिंग करेंगे ताकि क्लास में पिस्तौल और फर्रा लाने से रोका जाए। अंदर कमरे में गहरे कुएं खोदकर सीटों के नीचे लिफ्ट लगाएंगे ताकि स्टूडेंट्स आपस में चीटिंग न कर पाए। साथ ही चारों ओर गड्ढा करके उसमें खारा पानी भरेंगे और स्टूडेंट्स को भागने से रोकने के लिए पानी में गोताखोरों की टीम बैठाएंगे। दीवार को पीछे खिसकाकर नुकीले कांटों की बाउंड्री बनाएंगे जिसके पीछे स्नाइपर और कमांडो खड़े होकर क्लास की सिक्योरिटी करेंगे। ऊपर लोहे के मजबूत पिंजरे बनाएंगे ताकि जो चीटिंग करेगा वो सीधा ऊपर पिंजरे में जाएगा। स्टूडेंट थोड़ी ना आतंकवादी है। इतनी सिक्योरिटी तो बॉर्डर पे ना होगी जितने स्कूल पर लगाने की सोच रहे हैं।